ये तो मैंने दिखाई थी तुम्हें। कैसे? इसी नकल पर जी। दोनों पैरों में दर्द है आपके? ना यही मार अरे इसमें भी है, इसमें ज्यादा है, इसमें कम है ये। अच्छा खैर चलो, कब से ये बीमारी आपको? जो है तो ढेर दिन से 8 साल? ढेर दिन से हमने कहीं दर्द होती उठी ना वहाँ वो 2-3 महीना 2 महीना ज्यादा दिन से हो रही है, 2-2.5 महीने से ज्यादा दिक्कत हो रही है। पहले हल्का हल्का तो रहता होगा काफी टाइम से? हाँ उठी ना वहाँ दिक्कत होती ये जो करेंगे पहले होता था, ठीक हो जाता था। हाँ हाँ, बहुत पहले ठीक हो बहुत जाता कम था। महसूस आप जो होता करिए 2-3 महीने से बढ़ गया है। अब कंटिन्यू मतलब हो रहा हाँ, है। 2-3 महीने से बढ़ गया है। कंटिन्यू हाँ वैसे कबाऊ कबाऊ उठी में दिक्कत होती थी 2 महीना में 3 महीना में हाँ, ठीक उठी में कबाऊ ठीक हो जाओ, ठीक है, ठीक हो जाएगी। कहाँ से आप? हरदोई से। हरदोई से। ये इन्हें ठीक कर दो। सुनो ये इधर रुको। ये तुम खुशी में रो रही हो या वैसे में जो रोज हो रही हो? जो दर्द बतानी कौन सी उंगली में, वो देखो, ऐसे ऐसे चला के देखो, ठीक है? अब होगा दर्द खत्म है? दौड़ा। कितने साल से बीमारी है? मैंने ज्यादा दिक्कत हो रही थी तो सिर्फ उठने में और के लेट के उठने में दिया चलो लेट जाती तो ज्यादा अब खूब लेटा लो इन्हें। ठीक लगा? बढ़िया लगा? अब तो सब अच्छा लल्ला को आशीर्वाद दे दो अपने को। ठीक है।